वेलकम बैक एंड अस्सलाम वालेकुम टू द लेटेस्ट एपिसोड ऑफ सारा अलीशियस डायरीज। आज हम बना रहे हैं 10 मिनट्स माइक्रोवेव केक। तो चलते हैं 10 मिनट्स माइक्रो केक के इंग्रेडिएंट्स की तरफ। यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ द इंग्रेडिएंट्स। आप इंग्रेडिएंट्स के स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। एट फर्स्ट हम लोग 3 एग्स को सेपरेट कर लेंगे, एग वाइट अलग, एग योक अलग। उसके बाद सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स हम लोग ब्लेंडर में डाल देंगे। सिर्फ हम लोग जो सेपरेटेड एग वाइट होगी वो नहीं डालेंगे। बाकी सारे इंग्रेडिएंट्स को हम लोग ब्लेंडर में डाल के ब्लेंडर को अच्छे से ब्लेंड करेंगे। ऑन दी अदर हैंड जो हमारी सेपरेटेड एग वाइट्स होंगी उसमें हम लोग 1 टेबल स्पून शुगर डाल के उसको अच्छे से इलेक्ट्रिक एग बीटर से बीट करेंगे। इतना बीट करेंगे कि मिक्सचर स्टिफ हैवी पीक्स बनाए। जब हैवी पीक्स बनेंगी तो इस मिक्सचर को हम लोग ब्लेंडर में डाल के अच्छे से ब्लेंड करेंगे। उसके बाद हमारा बैटर ऑलमोस्ट रेडी हो जाएगा। माइक्रोवेव सेफ हम लोग बेकिंग डिश लेंगे और इसके अंदर हम लोग बैटर को अच्छे से डाल देंगे, अच्छे से सेट करेंगे, एयर बबल्स को रिमूव करेंगे और माइक्रोवेव में 10 मिनट्स और 30 सेकंड्स का हम लोग टाइमर लगा के माइक्रोवेव करेंगे। टाइमर एंड होने पे हमारा केक ऑलमोस्ट रेडी है। अब हम लोग केक टेस्टर से चेक करेंगे केक में इंसर्ट करके कि हमारा केक बेक हो गया है। अगर केक टेस्टर क्लीन निकल आएगा तो केक रेडी है। केक टेस्टर क्लीन नहीं निकलेगा तो 1 से 2 मिनट के लिए और माइक्रोवेव कर लीजिएगा। अपनी पसंद की आइसिंग शुगर या चॉकलेट से आप केक को डेकोरेट कर सकते हैं। केक का फोम बहुत ही सॉफ्ट है। ठाडा, हमारा 10 मिनट्स माइक्रो केक रेडी है। बाय माइक्रो केक आई मीन माइक्रोवेव में बना हुआ केक, वो भी सिर्फ 10 मिनट्स में। आप लोग वेनिला केक भी बना सकते हैं। फर्क सिर्फ इतना होगा, वेनिला केक में सेम रेसिपी में कोको पाउडर नहीं डलेगा। ये बहुत ही इजी रेसिपी है, आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। सिर्फ 10 मिनट्स एंड 30 सेकंड्स में योर केक इज रेडी, वो भी विदाउट अवन। रेसिपी अगर पसंद आए तो इंस्टाग्राम को फॉलो कीजिएगा, यूट्यूब को सब्सक्राइब कीजिएगा। फीडबैक में जरूर बताइएगा नेक्स्ट वीडियो में क्या बना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।